हेलो गाइस, मेरा लैपटॉप आ गया है HP victus। तो अभी हम इसको करने वाले हैं अनबॉक्स। ये रहा डब्बा, अमेज़ॉन की तरफ से हमने ख़रीदा है। इधर लाओ कैमरा, इधर लाओ कैमरा मैन। हाँ, खुशी मिल गई, खुशी। मतलब इतना वेट किया है इस लैपटॉप के लिए। कुछ डब्बे का ज़्यादा ख्याल नहीं करूँगा, हटे डब्बा, आज डब्बा फाड़ दूँगा। कचरी नहीं है। हाँ, अरे दिखाओ ज़रा, पास लाके दिखाओ। बड़ा विक्टस, ये बड़ा विक्टस लिखा हुआ लैपटॉप पे। ठीक है, चलो लैपटॉप है हमारे पास। बहुत एक्साइटेड हूँ इसको खोलने के लिए। ये रखा साइड में, और अब खोल लिया जाए ज़रा डब्बा। डब्बा खोलने से पहले ये रे यहाँ पे मेरे लैपटॉप के स्पेसिफिकेशंस। Ryzen 7 5800H 512 GB SSD, 16 GB रैम, Windows 10, ठीक है, NVIDIA RTX 3050 Ti, 70 victus। मतलब too excited to open this। ठीक है, कैसे खोलूँ इसे मैं? एकदम आराम से धीमे खोलना पड़ेगा। रुको, टेप ही हटा दूँ, है ना? खुलता कैसे यार? अनबॉक्सिंग बेकार करता है। बस पैकिंग करिए ना। पैकिंग बहुत टाइट है भाई, बहुत टाइट है। कंटेंट्स आराम से अभी अगली वीडियो में दिखाऊंगा। अभी दिखाना है हमको हमारा लैपटॉप। आ गया भाई, आ गया विक्टस बाबा, आ गया भाई। देखो, इंडियन वेरिएंट है, Ryzen 7 है, 3050 Ti है। चलो भाई, लैपटॉप तो मिल गया। अच्छा वो ईंट नहीं आई। बाकी जल्दी अभी मैं इसको खोलूँगा, सेटअप करूँगा, और फिर आपको बताता हूँ ये लैपटॉप कैसा है। मज़ा आएगा। बाय बाय।